जी, क्या नाम है सर आपका? सर रमन कुमार नामदेव। रमन कुमार नामदेव जी जी। कहाँ, महोबा से आते हैं आप? जी, महोबा से। जी, थोड़ा अपनी समस्याओं के बारे में आप हमें बताएं। जब आप हमारे पास पहली बार आए थे तो क्या क्या दिक्कतें आपको हो रही थी? सर मैंने आपको नेट में सर्च किया जी ऑनलाइन सर्च किया था। जी ऑनलाइन सर्च करने के बाद मैं यहाँ आया तो मैंने आपको दिखाया। मुझे 2010 से बराबर खांसी आ रही थी, पेट की भी प्रॉब्लम थी। जी खांसी की प्रॉब्लम को सर किसी ने ठीक नहीं कर पाया। मैंने आयुर्वेद भी, होम्योपैथिक भी और एलोपैथिक में एमडी, एमबीबीएस, झांसी, दिल्ली तमाम जगह दिखाया। यहाँ तक कि सर मैं एम्स तक गया, जी मुझे कोई आराम नहीं मिला। एम्स से मैं लौट के आया, एक बार आपके पास आया, आपने 1 हफ्ते की दवा दी, उसमें मुझे आराम नहीं मिला। लेकिन जैसे ही मैं दोबारा आया, मुझे तत्काल 1 हफ्ते की दवा में ही खांसी में आराम मिल गया। तब से आज तक आई नहीं। तब से अभी तक एकदम ठीक है? बिल्कुल ठीक है सर। मैं थोड़ा सा आपसे कुछ सवाल करूंगा, आप मेरे का उनका जवाब दें आप। जी एक, आपने बताया कि 10 से 12 साल पुरानी आपको खांसी की समस्या है, जी जी ठीक है ना? जो विशेषकर सर्दियों में उभर के आती है और सर्दियों में बहुत ही आपको परेशान करती है, जी ठीक है? और साथ में आपने बताया कि आपको पेट संबंधी समस्याएं हैं, जी जैसे कि सुबह के वक्त जी मचलाना, जी उल्टियां आना, जी बिल्कुल भूख का ना लगना, जी जी ठीक है, या बहुत ही असामान्य भूख लगना। जी। तो इन सब समस्याओं में आपकी जो 10 से 12 साल पुरानी समस्याएं हैं, इनमें हमारे यहाँ दवाई लेने पे कितनी जल्दी आपको लाभ आया? सर मुझे काफी आराम, मैं 15 दिन में लगभग मैंने काफी अच्छा फील किया है। और मेरे घुटने में भी पेन था, उसमें भी आराम। उसमें भी आपको आराम है? जी। घुटने के दर्द की भी समस्या आपने जी। बताई जी। थी, उसमें भी आपको निरंतर लाभ मिल रहा है जी अभी। जी और अभी जो आपको लाभ मिला है ये स्थायी लाभ है। अब ये रोग आपका दिनों दिन कम ही होता जाएगा और आपकी सेहत अच्छी होती जाएगी, जी ठीक है? ये सिर्फ होम्योपैथी में ही संभव है। जी सर। और सही तरीके से होम्योपैथी में जो दवाई का चुनाव किया जाता है, सिर्फ उसी दवाई के द्वारा ये संभव है। जी जी इसको क्लासिकल होम्योपैथी बोलते हैं, जी। ठीक है ना? तो आप हमारी इस होम्योपैथी से, हमारे तरीके से, हमारी चिकित्सा से कितना संतुष्ट हैं? सर मैं बहुत खुश हूँ। बहुत खुश हैं? जी। अच्छा, इतना नहीं, बहुत खुश वो आपके चेहरे से दिख रहा है हमें। जी जी। हाँ। क्योंकि मुझे लग रहा था पता नहीं इस रोग को जब एमडी ठीक नहीं कर पा रहे हैं तो अब मैं कभी ठीक हो नहीं सकता। हो नहीं सकता। और ये दशकों साल पुरानी समस्या होगी, दशक हो गया। 2010 से 2022 अक्टूबर से लेके मैं फरवरी तक हमेशा पीड़ित रहता था। किसी भी दवा से मैं ठीक नहीं हुआ, लेकिन मैंने आपका जो ट्रीटमेंट लिया है उससे मैं अब मतलब बराबर ठीक ही हूँ। आपने कुछ दवाइयाँ दी थी कि जरूरत पड़ने पे ही लेना, वो भी मैंने नहीं ली। उन दवाइयों की भी जरूरत नहीं पड़ी? नहीं सर, वो भी रखी है मेरी। तो आप इस होम्योपैथी चिकित्सा प्रणाली से बहुत संतुष्ट हैं? जी बिल्कुल। और हमसे संतुष्ट हैं? जी बिल्कुल सर। जी, चलिए, धन्यवाद। थैंक यू सर।